तो दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि इंडिया के किसानों को कौन सी ट्रैक्टर सबसे ज्यादा प्यारी लगती है। बोले तो हमारे किसान कौन से ट्रैक्टर को सबसे ज्यादा खरीदते हैं और लास्ट वाली ट्रैक्टर की कंपनी तो इंडिया की है, तो उसे बिल्कुल भी मिस मत करना। नंबर 3 पर आती है सोनालिका। सोनालिका की ट्रैक्टर को हमारे इंडिया के किसान कुछ ज्यादा ही पसंद करते हैं क्योंकि इसमें हमको पावर की कोई भी कमी नहीं देखने को मिलती है। और भाई नंबर 2 पे आती है हम सबकी फेवरेट ट्रैक्टर यानी कि स्वराज, जिसमें हमें पावर कूट कूट के देखने को मिलता है और ये ट्रैक्टर एक ट्रेन को भी आसानी से खींच सकती है। अब लास्ट वाले को जानने से पहले अगर आप भी एक कट्टर हिंदू हो तो हमारे वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब और फॉलो जरूर करना और कमेंट में दिल से 3 बार जय श्री राम जरूर लिख देना। अब भाई फाइनली नंबर 1 पे आती है महिंद्रा, जो कि हमारे इंडिया की ही एक ट्रैक्टर मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है और इसकी ट्रैक्टर्स इंडिया में काफी ज्यादा बिकती है क्योंकि ये कंपनी ट्रैक्टर्स को बजट में लॉन्च करती है।